السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. اما بعد، آپ سب بچوں کا استقبال ہے اور بڑوں کا بھی ہمارے پروگرام کلرز آف اسلام. آج کے پروگرام کی شروعات ہم ایک گیم سے کریں گے اور یہ میری خود کی بنائی ہوئی گیم ہے، تو اس سے جو بھی ہو بات انشاءاللہ ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے اور کھیلنے کی کوشش کریں گے. یہ گیم کے لیے آپ سب کو دی جا رہی ہے دو دو پینسلز، جو آپ کی ہی ہے گیم کے بعد بھی. ہاں، دو دو پینسلز جو آپ کی ہی ہے. کیسے کھیلنا ہے گیم میں آپ کو بتاؤں گا. یہ گیم میں ایک مورل بھی ہے جو میں آخر میں بتانے والا ہوں انشاءاللہ. یہ لیجئے اور ایسا کریں گے کہ میں اسے ہٹا دیتا ہوں اور آپ کے پیڈز بھی ہٹا دیتا ہوں. لیجئے پیڈز دیجئے. اچھا، یہ گیم کے اندر کیا پرائز آپ کو ملنے والے ہیں وہ ہم دیکھیں گے. میں ایک سرکل بنا رہا ہوں اور یہ سرکل کا کیا مقصد ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں. آپ کو اپنی پینسل سے وہ کارنر سے اور آپ کو اس کارنر سے، آپ کو اس کارنر سے، آپ کو اس کارنر سے چلتے ہوئے آنا ہے. پینسل سے کیسے چلتے ہیں معلوم ہے؟ دیکھیے، جب آپ واکنگ کرتے ہیں تو آپ کے دونوں پاؤں ہوا میں ہوتے ہیں. نہیں، ایک نیچے ہوتا ہے، پھر ایک اوپر ہوتا ہے، پھر ایک نیچے، پھر ایک اوپر، ایک نیچے اوپر، کریکٹ؟ آپ کو اس کارنر سے چلتے ہوئے یہاں آنا ہے، لیکن 10 قدم لے کر 11واں اور 12واں قدم اندر ہوگا. 11th اینڈ 12th. آپ کو بھی وہاں سے 10 قدم لے کر 11th اینڈ 12th اندر. ہاں، 11th اینڈ 12th قدم اندر. اگر جلدی آگے تو باہر ہی چلتے رہو جب تک 10 نہ ہو جائے. اوکے، 10 چل کے پھر 11 اینڈ 12 ان سائڈ. لیکن اندر آنے کے رول ہیں. اندر آنے میں کیا رول ہے سنو. اندر اگر میں کہوں کہ اندر صرف 5 پینسلز کی انٹری ہے، 5، تو جو پہلی 5 پینسلز اندر آئے گی وہ اندر آئے گی اور باقی پینسلز آؤٹ ہو جائے گی. ہاں، فرسٹ 5 پینسلز اندر آئے گی، مطلب یہ ریس ہے، آپ کی ریس ہے وہاں سے آنا ہے. اگر ان کی پینسلز جلدی آ گئی ہاں تو آپ کو اندر انٹری نہیں ملے گی، تو آپ کو ریس کرنا ہے. اوکے، سمجھ میں آ گیا؟ تو میں نے کہا 5 تو 5 پینسل اندر آئے گی، 6 تو 6 پینسل، 7 تو 7، اور اگر 8 کہا تو 8. ہاں، ایزی، ٹھیک ہے. ابھی کھیلیں گے، سٹارٹ کرتے ہیں. گیم کے پرائزز کیا ہے وہ میں تھوڑی دیر بعد بتانے والا ہوں، پہلے صرف ایک راؤنڈ پریکٹس کریں گے. سب آل ان دی پوزیشن میں جاؤ. اگر آپ کی پینسل 10 سے پہلے اندر آ گئی تو وہ پینسل آؤٹ ہو جائے گی. اوکے، سٹارٹ کریں گے؟ یس. میں جب 3 بولوں گا تو آپ لوگ سٹارٹ کریں گے. کتنے قدم لے کے اندر آنا ہے؟ 10. 11 اینڈ 12 اندر رہنا ہے، 10 تک باہر. اوکے، ہاں. 3 بولوں گا تب. 1 2 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. اوکے، تو آپ کو اٹھانا نہیں ہے، اندر ہی رکھو. اوکے، ابھی دیکھو. یس، ہو گیا. ویٹ، اب 8 آ گئی نا پینسل. اگر میں کہتا 7 تو جو لاسٹ پرسن ہے اس کی پینسل کیا ہو جائے گی؟ آؤٹ. ہاں، یس. آپ لوگوں نے ایسی کوئی گیم کھیلے ہیں پہلے؟ ہاں. اوکے، پیچھے ہو، پیچھے ہو. نہیں آ رہا ہینڈ آپ کا یہاں تک. اس کو بڑا بناؤ. میرا تو آ رہا ہے. اس کو بڑا بناؤ، آ جائے گی آپ کی پینسل یہاں تک. اوکے، ابھی سنو مین پارٹ. مان لو کہ مثال کے طور پہ 7 آ گئے اور 1 آؤٹ ہو گئے، تو میں ایک طریقہ بتا رہا ہوں. یہ ہے فل پینسل، اگر سلیپنگ ہو جائے تو یہ ہے ہاف پینسل. یہ کتنی ہے؟ ہاف پینسل. اوکے، مطلب اگر میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے چاہیے 7 پینسلز ان سائڈ، تو یہ اگر ہاف ہے اور ہاف ہے تو یہ کتنے ہوئے ہیں؟ ہاف پلس ہاف 1. ہاں، ٹھیک ہے، یہ بات کو یاد رکھنا کیونکہ یہاں پہ آپ کے لیے پرائز ملنے کا چانس ہے. کیا ہے پرائز؟ سنو، مان لو آپ سب کی پینسل اندر آ گئی کیونکہ میں نے 7 کہا، 7 پینسلز ان سائڈ، اور یسرا کی 1 پینسل آؤٹ سائڈ ہے. ہاں، تو کتنی پینسل ان سائڈ ہے؟ 7 ہے نا. ہاں، سن رہے ہو؟ اب یہ 1 پینسل آؤٹ سائڈ ہے، اس کا کیا کریں گے؟ تو جو اس پینسل کو اندر لا سکتا ہے اسے ایک چھوٹا سٹار ملے گا. جو اس پینسل کو کیسے اندر لا سکتے ہو؟ ہاف کر کے. کیسے ہاف کروں گے؟ کلپنگ کر کے.
अच्छा आपकी दो पेंसिल्स एक साथ में स्लीपिंग नहीं कर सकती, आपकी एक कर सकती है बस। ओके एक पेंसिल को स्लीपिंग करके इसको अंदर ले सकते हो तो आपको क्या मिलेगा स्टार। गॉट इट चलो स्टार्ट। ये लो पेंसिल, ये है आपकी पेंसिल। अच्छा आप अपने पेंसिल्स इन पोजीशन, और अभी है नंबर सिर्फ 7 पेंसिल्स इनसाइड अलाउड है, कितने अलाउड है 7 और है कितनी 8। आप 8 में से एक पेंसिल आउट होने वाली है और देखते हैं फिर किसको क्या मिलता है। स्टार्ट 3 2 1 स्टार्ट। 1 2 तुम फ्लाइंग कर रहे हो वहां से आओ, पीछे पीछे पीछे, फ्लाइंग करना अलाउड नहीं है, चलते हुए आओ उधर कॉर्नर से पीछे, फ्लाइंग नहीं करना। ओके वॉकिंग करो, वॉकिंग स्टार्ट। 1 1 1 मिनट 3 2 1 स्टार्ट। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 तुम्हारी आउट हो गई। अब उड़वा बाहर है, कौन उड़वा को अंदर लाएगा? हम। ओके इसने लाई, कैसे ला रहे हो? अब उड़वा स्लीपिंग करके अंदर आ गए, कितनी पेंसिल्स इनसाइड 7। हाँ यस हो गया, बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ, आपको एक स्टार मिल चुका है। हाँ फर्स्ट स्टार गोज फॉर हना, क्योंकि हना ने उड़वा को इनसाइड लिया। हाँ बाय स्लीपिंग, आपकी पेंसिल को स्लीप करके आपने उड़वा की पेंसिल को अंदर जगह दे दी। हाँ अभी स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट राउंड, चलो वापस पीछे आओ। 3 गो बिहाइंड देयर, वहां पे इन पोजिशन, इन पोजिशन बोलो तो पोजिशन। 3 2 1 स्टार्ट। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 तुम्हारी लास्ट, फिर से उड़वा बाहर है। हाँ। ओके नहीं, करी, करी। इसने ही पहले की नहीं, फिर तो उसके बाद तुमने किए, उसके बाद तुमने किए। हना को और एक स्टार, जिसको सबसे ज्यादा स्टार्स मिलेंगे उसको ये बिग स्टार लास्ट में मिलने वाले हैं। चलो और एक थर्ड राउंड, अभी मैं और डिफिकल्ट बना रहा हूं, अभी इनसाइड सिर्फ 6 पेंसिल्स अलाउड है, लास्ट 2 बाहर रहने वाली है। हाँ 3 3 2 1 स्टार्ट। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 तुम जल्दी आ गए, वापस जाओ, चलो डिस्क्वालिफाइड, तो फिर आउट हो गए। तो अभी तो 6 पेंसिल्स हैं और तुम आउट हो गए, आउट को क्या मिलेगा? आउट को कुछ नहीं, चलो पीछे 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 नेक्स्ट राउंड। अभी 6 पेंसिल्स चाहिए अंदर और कोई भी जल्दी नहीं आएगा टाइम से पहले। हाँ 3 2 1 स्टार्ट। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ये लास्ट आउटसाइड है, ये तुम्हारी भी आउटसाइड है। एक यूसरा की पेंसिल और एक आपकी, दो दो डाउन नहीं हो सकती, ओनली 1 डाउन हो सकती है। तो आप दोनों की एक एक अंदर आ गई, ये दोनों की पेंसिल भी अंदर आ गई, और किसको स्टार मिला? समरा को और हना को। हाँ दोनों को एक एक स्टार मिला, वेरी गुड। ओके अब आगे बढ़ते हैं, अब और डिफिकल्ट हो रहा है, अभी सिर्फ 5 पेंसिल्स अलाउड इनसाइड। पीछे पीछे चलो, पीछे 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 3 2 1 स्टार्ट। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 तुम्हारी एक आउटसाइड, तुम्हारी एक आउटसाइड और तुम्हारी एक आउटसाइड। यस अब अंदर लो 4 पेंसिल्स, यूसरा तुम्हारी लास्ट नीचे गई, तो 3 लोगों को स्टार मिलेगा। लो 3 लोग अंदर ले लो पेंसिल। कौन 3 को मिल रहा है? समरा उर्वा ये हना। ओके समरा उर्वा और हना, क्यों मिल रहा है स्टार? क्योंकि आपने हेल्प की। क्या हेल्प किए? उसको अंदर लेने के लिए हेल्प किए, खुद की पेंसिल को सुलाकर आपने उसकी पेंसिल को अंदर जगह दिलाई, करेक्ट? ये डाल रहा हूँ चलो स्टार कम नहीं मिलेगा आपको। ओके नेक्स्ट राउंड अभी और डिफिकल्ट हो रहा है, अभी सिर्फ 4 पेंसिल्स इनसाइड अलाउड है। 3 2 1 स्टार्ट। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
जल्दी आगे, जल्दी आगे, पीछे आओ, फिर से स्टार्ट करो, जल्दी आए, अंदर एंट्री नहीं है इसका, हाँ, ओनली 10 कदम आउटसाइड एंड देन कम इनसाइड, 3, 2, 1 स्टार्ट, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 अभी कौन गया अंदर? ये तो कैमरा रिप्ले करके ही मालूम पड़ेगा। स्लो मोशन रिप्ले से पता चला कि जो दो अंदर आए थे वो है हना के दो और उर्वा के दो। अब आप लोगों को ये चार को अंदर लेना है, कैसे लेंगे? मैं अपने एक पेन से दूसरे पेन से सबकी एक एक पेन, तो सबकी एक एक अंदर आ गई। ओके, तो हमने क्या सीखा इससे कि इसके अंदर अभी दो पेंसिल्स आउट हो गई और ये गेम आगे कंटिन्यू हो सकती है, बहुत इंटरेस्टिंग हो रही है। लेकिन मुझे आप लोगों को कुछ बहुत इंपॉर्टेंट सिखाना है अभी। तो हना को एक मिला और एक स्टार मिल रहा है पुरवा को, करेक्ट। तो सबसे ज्यादा स्टार्स मिले हैं हना को, तो ये बिग स्टार जो मिल रहा है ये हना को मिल रहा है इस गेम के अंदर। यस, ये है। अब यहां पर सीखने वाली बातें, अब पहले आप लोग मुझे बताइए इस गेम से क्या सीखा आपने? हेल्प करना, हेल्प करना चाहिए सबकी। जी बिल्कुल सही, ऐसी गेम्स तो बहुत सारी है जिसमें लोग आउट हो जाते हैं। ये गेम ऐसी कोशिश की गई कि सब इन होने चाहिए और जो इन होंगे वही चीज सक्सेसफुल है। जिसने सबसे ज्यादा लोगों को इन किया उसको बिग स्टार मिला। पता है आपको, रोज रोज की जिंदगी के अंदर ये इन एंड आउट की गेम खेलना होता है। मिसाल के तौर पे आप अपने टिफिन में खाना खा रहे हो, हाँ, और सामने वाला टिफिन लाना भूल गया, इसके अंदर इन कर सकते हैं उसको? हाँ। कैसे? उसको खाना देके शेयर कर सकते, शेयरिंग करके। हाँ, तो शेयरिंग करके आप क्या है, थोड़ा सा खुद का कम हो जाएगा लेकिन सामने वाला भी उसमें अंदर आ जाएगा। यस और नो? यस। ट्रेन के अंदर, बॉम्बे की ट्रेन के अंदर जब चढ़ते हैं तो वहां पे रश बहुत होता है, अब किसी को चढ़ने में जगह नहीं मिल रही है तो बोले आ जाओ आ जाओ, अंदर जगह ले लिए। सीट के अंदर तीन लोग बैठते हैं सीट पे, और अगर थोड़ा थोड़ा एडजस्ट करो तो चार भी बैठ सकते हैं, तो इन कर दिए, थोड़ी कुछ खुद की जगह कम करके इन कर दिए। मान लो आप एग्जाम में स्टडीज कर रहे हो और अगर कोई और पीछे है, हाँ, तो आप क्या करोगे, थोड़ा हेल्प कर दोगे तो वो भी इन हो जाएगा। ये सुनो, अब कोई बोले सिर्फ मैं अकेले स्टडी करूंगा ना तो मेरा ज्यादा होगा, ये सुनो, मैं अकेले पढ़ूंगा ना उसको नहीं पढ़ाऊंगा, ज्यादा मेरा हो जाएगा, ज्यादा होगा। लेकिन अगर आप थोड़ा खुद का कम करके अगर इन कर देते हो तो क्या होगा, आपको स्टार मिलेगा। किसके पास स्टार कहाँ मिलेगा? अल्लाह ताला के पास। अजर मिलेगा, किसी को हेल्प करते हैं अजर मिलता है कि नहीं मिलता है? रिवॉर्ड मिलता है कि नहीं? अल्लाह ताला उसका इनाम देंगे कि नहीं देंगे? देंगे। हाँ, और कोई एग्जाम्पल आप लोग बता सकते हैं जल्दी से, और कोई एग्जाम्पल इन एंड आउट का? अगर किसी के पास घर नहीं है तो उनको घर में ले लो। घर में ले लो, वेरी नाइस, माशाल्लाह। कोई पुअर पर्सन है, अगर आप, हाँ, यतीम है, यतीम की जो किफालत करेगा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, यतीम यतीम की जो हेल्प करेगा मैं और वो ऐसे होंगे। हाँ, माल देने का, माल देने का, ज़कात तो कंपलसरी है, लेकिन सदका, हाँ, चैरिटी देना, बिल्कुल अच्छी बात बोले आपने, हाँ, कि अगर चैरिटी देते हैं तो खुद का पैसा थोड़ा सा कम हो गया लेकिन सामने वाले को हमने इन कर लिया, वेरी गुड माशाल्लाह। और बताओ, किसी के पास कुछ खाना नहीं है तो दे दिए तो? खाना आपके पास है? यस। हाँ, खाना शेयर करना, बिल्कुल सही। हाँ, आपके कपड़े कई बार ओल्ड भी हो जाते हैं, लोग उसको फेंक देते हैं। हाँ, किसके पास पेंसिल? कपड़े अगर नहीं हो सामने वाले के पास, पेंसिल? हाँ, बिल्कुल सही। हाँ, यानी कि आपके पास अगर मान लो पेंसिल, हाँ, करेंगे इंशाल्लाह, बोलने से ज्यादा करेंगे आप लोग इंशाल्लाह। स्कूल में जिसने बुक नहीं लाया तो कौन स्टार देगा तभी वहाँ पर? वहाँ पे कौन स्टार देगा? अल्लाह ताला। अल्लाह ताला के पास फरिश्ते रिकॉर्ड कर रहे हैं ना कि इन्होंने पेंसिल दी, अपनी हेल्प की, अपनी बुक दी। यस, और बताओ इन करने की और मिसाल बताओ। किसी ने बुक नहीं लाया तो उसको अपनी बुक में से पढ़ाने का बैग दे डालने का, अगर बैग अगर आपके पास एक्स्ट्रा है या कर रहे हैं इंशाल्लाह। आपके पास, किसी के पास बैग नहीं है तो उनको बैग में अपनी बुक्स, उनकी बुक्स रखने देना। ओके, वेरी नाइस माशाल्लाह। फिर लेके कौन जाएगा? लेकिन फिर भी गुड आइडिया,
दोनों को मिलेगा स्टार आप दोनों को. यस और बताओ जल्दी इंशाल्लाह. किसी ने बुक नहीं लाया तो अपनी बुक में से पढ़ाने का. अपनी बुक में से पढ़ा दिए. यस अल्हम्दुलिल्लाह. हेल्प करना स्टडीज में, हेल्प करना. देखो करेंगे इंशाल्लाह. जब करेंगे ना तो वैसे लोग बहुत कम होते हैं लेकिन वो विनर्स होते हैं, सक्सेसफुल होते हैं. ये बात एक अहम बात आप सबके लिए. लेकिन क्या आपको पता है बाहर जो दुनिया है ना उसके अंदर लोग आउट करने में इंटरेस्टेड है. क्या बोल के आउट करते हैं? वाइट और ब्लैक. मालूम है स्किन के कलर अलग अलग हैं, कोई वाइट है कोई ब्लैक है कोई इंडियन स्किन कलर है, तो एक दूसरे को आउट करते हैं. बोले ये यूपी का है, ये बिहार का है, ये केरला का है, ये महाराष्ट्र का है, ये बोल के आउट करते हैं. कोई आउट करते हैं जुबान को देखकर, ये जुबान तुम लोग फला जुबान वाले हो, तुम लोग भोजपुरी वाले हो, तुम लोग गुजराती वाले हो, तुम लोग केरला मलयालम वाले हो. लैंग्वेज के हिसाब से आउट करते हैं, कभी कभी नेशनैलिटी के हिसाब से, कभी कभी रेस के एतबार से, अरब और नॉन अरब. तो हम देखते हैं इस्लाम ने सिखाया, सूरह हुजरात की आयत है सूरह 49 आयत नंबर 13. और आज के हमारे अखलाक के इस सेक्शन में हम लोग क्या देख रहे हैं, ये बात देख रहे हैं. अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहन नास, ए इंसानो. किससे बात कर रहे हैं अल्लाह ताला? हमसे. कौन? सिर्फ आप? इंसानों से. आप इंसान हो? हाँ. और कौन इंसान है? मैं. आप लोग सब? हाँ. युसरा? आप हो? हाँ. हाँ? क्या? इंसान. ओके गुड. तो हम सब इंसान हैं. या अय्युहन नास, ए इंसानो, इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्था. अल्लाह ताला ने फरमाया मैंने तुम्हें बनाया एक मर्द और एक औरत से. कौन बताएगा कौन है वो मर्द? आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम. वेरी गुड माशाल्लाह समरा. वेरी गुड. कौन है वो दो? आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम. हाँ, ये दो से अल्लाह ताला ने सारे इंसान को बनाया या सिर्फ मुस्लिम्स को बनाया? सारे मुसलमान. सब मुस्लिम्स? सब मुस्लिम्स आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा से. यस और नो? यस और नो? यस. सिर्फ मुस्लिम्स? नहीं. हाँ, सबको. मतलब दूसरे रिलीजन भी सब लोग वहीं से आए? हाँ. कौन बोल रहा है? नहीं, नहीं? नहीं. क्या? हाँ, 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 सिर्फ मुसलमानों के फोर फादर आदम अल इस्लाम है? नहीं, सबके. सबके सारे इंसान? हाँ. सारे इंसान? हाँ. अच्छा, कोई अमेरिका से उसके भी फोर फादर आदम अल इस्लाम? हाँ. और अफ्रीका के जो होते ब्लैक उनके भी फोर फादर आदम अल इस्लाम है? हाँ. और व्हाइट है कोई यूरोप में उसके भी फोर फादर आदम अल इस्लाम है? हाँ. और हमारे भी? हाँ. हाँ, इंडिया के लोगों को भी? हाँ. ओके. हाँ. तो सबके सब एक बड़ी फैमिली है, सबके सब एक बिग फैमिली है. किसी को भी आउट नहीं करना है. नमाज पढ़ते हैं तो नमाज पढ़ने में कैसे खड़े होते हैं? कैसे खड़े होते हैं? शोल्डर टू शोल्डर. कि भाई नो, तुम इंडिया के हो तुम जाओ, मैं अमेरिका का हूँ. ऐसे करके कर सकते हैं? मैं अरब हूँ तुम इंडियन हो, ऐसे कर सकते हैं? नहीं, नहीं तुम मेरे बाजू में नहीं खड़े होना, तुम बहुत गरीब आदमी हो, मैं अमीर आदमी के बाजू में खड़ा रहूंगा, ऐसा बोल सकते हैं? नहीं. और हम देखते हैं कि हज जब करते हैं हज, तो हज में कैसे अहराम पहनते हैं? सेम वाइट अहराम, हाँ, अनस्टिच कपड़ों का. सब लोग पहनते हैं, सब कलर के, अमीर हो या गरीब हो, सब लोग सेम अहराम में होते हैं. आपने देखा है? किसने देखा है अहराम? देखा है? हाँ, देखा है आपने? हाँ, हाँ? कैसा दिखता है अहराम बताओ? व्हाइट कलर का रहता है और हाँ, उसमें स्लीव्स होती है. स्लीव्स? हाँ. स्लीव्स होती है अहराम में? स्लीव्स होती है? हाँ. हाँ, होती है? नहीं होती है? होती है. होती है? स्लीव्स होती है? नहीं. हाँ, शायद पजामे में लेग्स होते हैं? हाँ. हाँ, नहीं होते हैं, ना स्लीव होती है ना पजामे के लेग्स होते हैं, सिर्फ दो कपड़े होते हैं. और इतने सिंपल उसमें सबके सब, सबके सब. तो आप क्या देख रहे हैं? कोई भी आउट है उसमें? ठीक है, अब आप लोग बड़े होने वाले हो, आप लोग लोगों को आउट करोगे कि इन करोगे? इन. इन करने के लिए अगर आपको अपनी पेंसिल को स्लीपिंग भी करके सामने वाले को इन करना पड़ा तो करोगे इंशाल्लाह? हाँ. अगर सब लोग स्टैंडिंग रहते तो जो आउट होते वो आउट ही रह जाते ना. हाँ. और स्टार मिलता आपको? आपने सबसे पहले अपनी पेंसिल को स्लीपिंग किए, इसलिए क्या हो गया? कोई और इनसाइड आया ना. हाँ. Yes or no? Yes. और जो इंसाइड आया वो भी स्लीपिंग आया. हाँ. यस युसरा. तो ये जो चीज है ये आगे जिंदगी में खेलना है. ये गेम कैसे खेलना है? गेम लोगों को इन करना है, आउट नहीं करो. कि तुम जाओ, तुम यहाँ के हो, तुम इंडिया के हो, तुम अफ्रीका के हो, तुम गुजरात के हो, तुम यूपी के हो, तुम बिहार के हो, तुम मलयालम हो, तुम
तमिल हो, आउट करेंगे कि इन करेंगे? इन। यस, दिस इज द गेम ऑफ पुटिंग पीपल इनसाइड एंड हेल्पिंग देम। ये हमें हेल्प करना है लोगों को, हाँ? यस इंशाल्लाह। तो ये हमारी बात, टाइम हो गया है, फिर मिलेंगे, देखते रहिए कलर्स ऑफ इस्लाम।